हमारे साथ हैं नीलोखेड़ी के पूर्व विधायक, भारतीय जनता पार्टी सोनीपत जिला प्रभारी और भाजपा अनुसूचित जाति प्रकोष्ठ राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य भगवान दास कबीरपंथी जी। हिसार में कल जो घटनाक्रम हुआ उस पर क्या कहना चाहेंगे? कबीरपंथी जी, क्या रहे हैं कल जो घटनाक्रम हिसार में हुआ? कल बहुत ही निंदनीय घटना कल की रही। कल माननीय मुख्यमंत्री जी हिसार में थे और वहाँ ऑक्सीजन युक्त 500 बेड का उन्होंने उद्घाटन किया, लेकिन वहाँ पर कुछ विपक्षी पार्टियों के लोगों द्वारा किसान भाइयों की आड़ में उन्होंने वहाँ जो तांडव मचाया, जो वहाँ प्रशासन और वहाँ पुलिस अधिकारियों पर जो उनके साथ मारपीट की और गाड़ियाँ जलाई गई, ये बहुत ही निंदनीय है। क्योंकि इस महामारी से जहाँ पूरा विश्व और हमारा पूरा देश और हमारा प्रदेश जिस तरह से आज इस बीमारी से जूझ रहा है, एक एक बेड के लिए आज लोग तरस रहे हैं। ऐसी स्थिति में माननीय मुख्यमंत्री जी जिस तरह से दिन रात कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह की कोई किसी को परेशानी ना हो, हर व्यवस्था ठीक ठाक हो, लोगों को हॉस्पिटल में अगर बीमार है उसको हॉस्पिटल में जाएं, उसको अच्छे बेड की व्यवस्था, उसको ऑक्सीजन मिले, ये सारी व्यवस्थाएं बड़े खुद हर जिले में जाकर खुद मॉनिटरिंग करके वहाँ व्यवस्था कराने का काम कर रहे हैं। लेकिन कुछ विपक्ष पार्टी के लोग किसान भाइयों की आड़ में आज अपनी राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं। कल का जो उन्होंने वहाँ की जो घटना घटी और जिस तरह से वहाँ का कल इन लोगों द्वारा तांडव मचाया गया, तो ये बहुत ही निंदनीय, हम सब इसकी निंदा करते हैं। निश्चित रूप से साफ कहना है भगवान दास कबीरपंथी का कि जो कल हिसार में हुआ वो किसानों ने नहीं बल्कि विपक्षी पार्टियों ने किसानों के भेष में आकर वहाँ पर किया और किसानों को बदनाम करने की साजिश रची गई। साफ कहना है कि भाजपा सरकार कोविड में लड़ाई लड़ रही है और इसमें पॉलिटिकल पार्टीज को भी चाहिए कि वो भी आगे हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज को क्या मैसेज देना चाहेंगे, छोटे से संदेश में क्या कहना? देखो, राजनीति का बहुत समय रहता है, ये सब चलता रहता है, लेकिन आज समय है हम सब ने इकट्ठा होकर इस बीमारी से लड़ने का, ताकि हम सब इकट्ठा होकर लड़े और इस बीमारी से हम निजात पाए। निश्चित रूप से साफ कहना है कि राजनीति होती रहेगी, राजनीति होती रही है, लेकिन इस समय राजनीति की बताए जन सेवा का समय है और सेवा में सभी पॉलिटिकल पार्टीज को इकट्ठे होकर काम करना होगा। बी पॉजिटिव न्यूज़ के लिए चंद्र प्रकाश।